एक पेड़ पर चिड़िया ने प्यार से घोंसला बनाया और उसमें अंडे दिए। हर दिन वो अंडों की रखवाली करती, लेकिन एक दिन एक सांप चुपचाप ऊपर चढ़ा आया। वो अंडे निगलने ही वाला था कि चिड़िया ने जोर से चिल्लाकर अटेंशन खींचा। पास के बंदर ने आवाज सुनी, दौड़कर आया और सांप को भगा दिया। अंडे बच गए और लास्ट में चिड़िया रोने लगी क्योंकि किसी ने उसके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया।